ये कह रहा दिनेश याको कहा नाम है वो मिस्री का एक रामू चक्रोड से मैं अढ़ाई लगा रखो और लिखने की जगह ना है हमारे पेड़ ना हो पेड़ किसी लखन तक कुछ हो ना हो देख लो तू तेरे वास पेड़ ने काट देंगे हम केला में काट देंगे पापड़ी काटते हैं हम जब जरूरत पड़ेगी जब काट देंगे अभी हम जाते हैं